Assalamu alaikum. Today I am going to discuss the infraphylum, hypotetrae or the class maxim. Okay, survey of the fishes, learning outcomes. इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप किन सवालों के जवाब देने के काबिल हो जाएंगे. Explain how would determine whether or not an eel-like fish presented to you was a member of a class maxim, Pteromyzontida or Actinopterygii. अगर आपको एक ईल की तरह की, स्नेक की तरह की लंबी सी फ़िश दे दी जाए तो आप इस काबिल हो सकते हैं कि आप उसकी क्लासिफिकेशन बता सकें कि वो किस क्लास से बिलोंग करती है. डिस्क्राइब करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द मेंबर्स ऑफ द क्लास कॉन्ड्रेक्थीज. कॉन्ड्रेक्थीज क्लास में जो मेंबर्स हैं आप उनके करेक्टर्स बता सकते हैं. कॉन्ड्रेक्थीज के अंदर सारी वो फ़िश आती है जिसके पास कार्टिलेजनस स्केलेटन होता है. Distinguish between the members of the class Sarcopterygii and the members of the class Actinopterygii. Sarcopterygii और Actinopterygii के members के दरमियान आप लोग difference कर सकते हैं. The taxonomy of the fishes have been the subject for the debate for many years. Fishes की जो taxonomy है ये बहस तलब एक मामला है. कई सालों से इस पर बहस हो रही है. Modern classistic analysis has resulted in complex revision in the taxonomy of this group of the vertebrates. Modern cladistic analysis ने complex revisions की हैं, यानी काफ़ी changes आई हैं vertebrate के इस group की taxonomy के अंदर. Inclusion of the tetrapods in the cladogram emphasizes the relationship of the fishes to the land vertebrates and make the lineage monophyletic. Inclusion कहते हैं अंदर डालना, tetrapods को इस cladogram में डालने के जो डाला गया है वो इस बात पे जोर देता है कि फिशेस का लैंड वर्टिब्रेट्स के साथ ताल्लुक है और इनका एंसेस्टर सेम था. ये मोनोफाइलेटिक हैं. इंफ्राफाइलम हाइपोटेटाई क्लास मैगजीनी. दिस इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट फ्रॉम फाइनल पेपर पॉइंट ऑफ व्यू. क्लास मैगजीनी मेंबर्स आर द हैग फिशेस. हैग फिशेस आर द मेंबर्स ऑफ द क्लास मैगजीनी. There are 20 species of the class Maxini divided into 4 genera. Hagfishes are the members of the class Maxini and this class contain 20 species divided into 4 genera. Now their structure is under discussion. Their head are supported by cartilaginous bars. And the brains are enclosed in fibrous sheets. They lack vertebrae and retain the notochord as the axial support structure. अच्छा, अब इनके अंदर vertebrae नहीं होंगे और notochord को ही इन्होंने body की जो primary supportive structure है उसके तौर पर रखा हुआ है. आपको ये start में पढ़ाया था कि जो chordates हैं उनकी 5 characteristics हैं, ठीक है, जिनमें notochord is मोस्ट प्रोमिनेंट और मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन है, क्योंकि ये बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करी है प्लस बॉडी को फ्लेक्सिबिलिटी भी प्रोवाइड करी है. कुछ एनिमल्स होंगे जो नोटोकॉर्ड को अडल्ट स्टेज में भी रिटेन करके रखते हैं एंड हैग फिश इज़ वन ऑफ द एग्जाम्पल ऑफ दीज एनिमल्स. अदरवाइज एम्ब्रियोनिक स्टेजेस जब ख़त्म होती हैं तो नोटोकॉर्ड को वर्टिब्रल कॉलम रिप्लेस कर देता है. हैग फिशेज हैव 4 पेयर्स ऑफ सेंसरी टेंटिकल्स सराउंडिंग द माउथ. हैग फिशेस के 4 सेंसरी टेंटिकल्स हैं पेयर अराउंड द माउथ. दिस इज द एक्सटर्नल स्ट्रक्चर ऑफ द हैग फिश. ये देखेंगे ई लाइक हैग, जैसे स्नेक की तरह का इसका स्ट्रक्चर होता है. इसके माउथ के गिर्द ये देखें 4 पेयर ऑफ सेंसरी टेंटिकल्स हैं. पेयर्ड कॉमन अपर्चर फॉर ऑल गिल पाउचेस. स्लाइम ग्लैंड्स भी इसके पास हैं और ये मीडियन फिन है. And ventrolateral slime glands that produce copious amount of the slime. Ventrolateral slime glands जो हैं ये copious कहते हैं, sufficient amount of slime produce करते हैं जो उसकी body को मुसलसल ऐसे रखते हैं जैसे वो slip कर जाए हाथ से. काफ़ी thick layer होती है इनके ऊपर slime की. Hagfishes का habitat क्या है? What is the habitat of the hagfishes?
They are found in cold water marine habitats of both northern and southern hemispheres. Most zoologists now consider hagfishes as the most primitive group of the craniates. Mostly they are buried in sand and mud of the environment where they feed on. This is their feeding habit. Soft-bodied invertebrates and scamming dead and dying fishes. अच्छा उसके बाद ये इसका सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट करेक्टर है कि जब एक हैग फिश को सूटेबल फिश मिलती है ये उसके माउथ के थ्रू उसकी बॉडी में एंटर हो जाती है और अंदर से उसके सारा ऑर्गन्स जितने भी होते हैं बॉडी के उनको खा जाती है और आपको बाहर से वो फिश के स्केलेटन और सिर्फ स्किन नज़र आएगी लेकिन इंटरनली उसके सारे जो ऑर्गन्स हैं वो ये खा चुकी होगी. Anglers must contend with a hagfish because they will bite at a baited hook. Anglers कहते हैं मछलियाँ पकड़ने वालों को उनके लिए सबसे ज़्यादा फिश प्रॉब्लम है. क्यों? क्योंकि जो बेट दी हुई होती है बेट कहते हैं जब मछली पकड़नी होती है तो उसके हुक के आगे ना कोई इंसेक्ट वगैरह लगा के रखते हैं ये फ़िश को पकड़ने के लिए फिशरमैन. अब इनकी सबसे ज़्यादा और जो दूसरी फ़िश है ना वो उनकी भी फूड होती है वो फूड देख के समझ के आती हैं और उसको बाइट जब हुक को करती हैं तो फिशरमैन उसको फ़िश को पकड़ लेते हैं. अब इनकी ये अनाइंग हैबिट है अनाय का मतलब होता है गुस्सा करना कि ये हुक को इतना डीपली बाइट करती हैं कि वो उनकी एनस तक चला जाता है. ठीक है और ऊपर से उनकी बॉडी इतनी ज़्यादा स्लाइमी है कि फ़िशरमैन को अपनी लाइन्स काट के दोबारा से नया हुक बांधना पड़ता है क्योंकि स्लाइमी जिस वक्त बॉडी होती है तो फ़िशरमैन उसको पकड़ के भी हुक से नहीं उतार सकता. सम हैक फिशेज आर नाउ एंडेंजर्ड बिकॉज ऑफ ओवर फिशिंग फॉर देयर सॉफ्ट टफ्स A skin sold as a eel skin little is known for their reproduction in hagfishes.